अगर आपको लगता है कि बादल हल्के फुल्के होते हैं तो सुन लो दोस्तों, आप बिल्कुल गलत हो। चलो आज इन बादलों का असली वजन पता करते हैं। बादल तो पानी की छोटी छोटी बूंदों या बर्फ के टुकड़ों से बनते हैं जो हवा में उड़ते रहते हैं। इनका वजन कितना होगा ये तो पानी के भाप की मात्रा पर डिपेंड करता है। अगर हम 1 घन मीटर पानी को लें तो उसका वजन लगभग 1 टन यानी 1000 किलो होता है। और एक बड़ा सा क्यूमुलोनिम्बस बादल तो कई क्यूबिक किलोमीटर में फैला होता है। तो दोस्तों, अगली बार जब भी आप ऊपर आसमान में बादलों को देखेंगे तो याद रखना वो लाखों टन के भी हो सकते हैं। फिर मिलते हैं किसी और मजेदार जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।